everyone, welcome to my channel. Before we begin the session, I urge you to subscribe to our channel and click on the bell icon to ensure you don't miss of our future session. So UPRVUNL मतलब उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड के लिए जो वेरियस टाइप ऑफ वैकेंसीज़ निकाली गई थी, ठीक है। सो उसमें जो कि ARO का कुछ टाइम पहले टेस्ट हुआ था, तो अब उसका जो है टाइपिंग टेस्ट होना है और उस टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड आ गया है। यस, एडमिट कार्ड आ चुका है। UPRVUNL ARO टाइपिंग टेस्ट का जो एडमिट कार्ड है वो आ गया है। तो गाइज़ मैं इसके बारे में बता दूँ, इसमें जो डिफरेंट पोस्ट निकाली गई थी वो 7 मार्च 2020 को निकाली गई थी, ठीक है। जिसमें जो उसमें एग्ज़ाम हुआ था वो 14 से 18 जुलाई 2021 को हुआ था। जिसके जो एडमिट कार्ड रिलीज़ किए गए थे 14 से 18 जुलाई के जो एडमिट कार्ड रिलीज़ किए गए थे वो 5 जुलाई 2021 को किए गए थे। और जिसका रिज़ल्ट भी आप लोगों को मिल गया था 19/8/2021 को, ठीक है। अब है ARO टाइपिंग टेस्ट रखा गया है, कंडक्ट हो रहा है, ठीक है। जिसका जो एडमिट कार्ड है वो आ गया है। गाइज़ मैं बता दूँ आपको कि जो आपका एग्ज़ाम होना है, इसका जो आपका एग्ज़ाम होना है वो 13 दिसंबर 2021 को होना है, ठीक है। तो जो टाइपिंग टेस्ट है उसका एडमिट कार्ड आप जैसे ही डाउनलोड करेंगे उसमें आपको प्रॉपर डेट वाइज A to Z सब कुछ दे दिया जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, मेरे वीडियो के नीचे मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वो इसी मेन पेज का लिंक है, उस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करके आप इसी पेज पर आ जाएंगे। इस पर आने के बाद आपको क्या करना है, अपना रोल नंबर डालना है एंड डेट ऑफ बर्थ डालना है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आप जैसे ही लॉगिन करेंगे आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेंगे। सो अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय टू ऑल, थैंक यू।